मेरा नाम मीना कोठारी है। मैं जोधपुर की रहने वाली हूँ। मैं यहाँ 4 दिन रही हूँ। मुझे पिछले 1.5-2 महीने से कफ और कोल्ड बहुत था, जो सूख गया था, और काफ़ी सारी मैंने मेडिसिन्स भी ली थी, बट मुझे फ़र्क नहीं पड़ रहा था। हमारे फ्रेंड है, उन्होंने हमें सजेस्ट किया कि आप वहाँ पे चले जाओ एक बार, ब्यास, तो आपका काफ़ी फ़र्क पड़ जाएगा। और वैसे भी मैं नेचुरोपैथी में बिलीव करती हूँ, और आई यहाँ पे, और बहुत अच्छा एटमॉस्फेयर है, फैमिली की तरह है। जो नीतू जी जैन डॉक्टर हैं, वो पर्सनली एक एक पेशेंट को जाके पूछती हैं और उसके बारे में रिव्यू लेती है, वापस उन्हें बहुत अच्छे से समझाती है। यहाँ योगा टेक्निक भी बहुत डिफरेंट है। जनरली सब जगह योगा सभी को एक जैसा कराया जाता है, पर यहाँ हर पर्सन के लिए अलग अलग होता है, और जितने सारे लोग कर रहे होते हैं उन पे सब पे उनकी, डॉक्टर्स की और नीतू जी की, सबकी नज़र रहती है। अगर हमने कोई एक भी अगर इधर उधर कर दिया तो वो उसी समय आके बोलेगी अभी ये वाला नहीं है, अभी वो वाला आपका प्रैक्टिस है। तो मैं रिकमेंड करूँगी सब लोगों के लिए, जिनको भी है, कि आजकल के समय के हिसाब से नेचुरोपैथी में अगर आके वो यहाँ पे आके रहते हैं, तो एक तो आप अपनी हेल्थ के बारे में सोचना शुरू करते हो, और जितने दिन आप यहाँ रहते हो आप सिर्फ अपनी बॉडी के बारे में सोचते हो, जो कि आप बाहर की दुनिया में रह के नहीं सोच सकते। I think she's perfectly right. I fully agree with her. मैं कल से यहाँ मीना जी के साथ हूँ, and it's a wonderful center. It's a complete kind of facility in one go. Yogic and naturopathy, which is very good, true healer for the entire body. And they have the diagnostic facility also. And we have met both couple, Dr. Mahendra and Dr. Neetu Jain. They are wonderful people, and staff all round, all through, are very good, well trained. And मैंने भी यहाँ सुबह मॉर्निंग सेशन योगा का किया डॉक्टर नीतू के सुपरविजन में, और बहुत अच्छा लगा। एंड वी विश इट ऑल द बेस्ट। मे गॉड ब्लेस देम विद ऑल facilities or empowerment to treat people, heal them fully, and really good. We are very happy to be here. Thank you. Staff is very good. Every staff always taking care. अगर कुछ भी थोड़ा सा चेहरा अगर ऐसा होगा, कुछ प्रॉब्लम है क्या दीदी? नहीं, तो then smile. Big smile is the code word. So thank you. Thank you.